4 लाइनें सुनना। सोच सोच के सोचिए, सोच सोच के सोचिए, साथ क्या जाएगा। अरे देखते देखते ही मर जाओगे, सब यहीं रह जाएगा। सोच सोच के सोचिए, साथ क्या जाएगा। अरे देखते देखते ही मर जाओगे, सब यहीं रह जाएगा। तेरा खुद का पैदा किया हुआ तुझे जला के आएगा। तेरा खुद का पैदा किया हुआ तुझे जला के आएगा, मगर प्यारे दूसरा कोई हाथ भी नहीं लगाएगा। किसी की अर्थी जाती तो 4 हाथ दूर रहते, उसके परिवार के ही साथ में रहते हैं, दूसरा नहीं जाएगा मुर्दे का। फिर भी दूर रहने के बाद भी नहाते हैं। तो सोच सोच के सोचिए, साथ क्या जाएगा। अरे देखते देखते ही मर जाओगे, सब यहीं रह जाएगा। तेरा खुद का पैदा किया हुआ तुझे जला के आएगा, मगर प्यारा दूसरा कोई हाथ भी नहीं लगाएगा। ये काल चक्र है, चलता ही जाएगा, और कल कोई और तेरी संपत्ति का मालिक हो जाएगा। इसलिए कुछ कर्म कर जा ऐसे जो दुनिया में तेरा ये नाम रह जाएगा, वरना तो इस दुनिया से तेरा नाम मिट जाएगा। तेरा धर्म और तेरा कर्म ही तेरे साथ जाएगा, बाकी तो सब छूट जाएगा। अरे अकेला आया है, अकेला ही जाएगा, न किसी को लाया है न किसी को ले जाएगा। ये दुनिया का चक्र है प्यारे, यहाँ कोई नहीं बच पाएगा। जो जन्मा है वो निश्चित मिट जाएगा। ठीक, इसलिए मनुष्य को अपने जीवन में कभी भी भगवान से डरने की आवश्यकता नहीं है। मनुष्य को अपने जीवन में कभी भी भगवान से डरने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि भगवान माफ कर देते हैं। मनुष्य को अपने जीवन में अगर डरना है तो अपने बुरे कर्मों से डरिए। वो माफ नहीं करते, वो साफ कर देते हैं। और स्वर्ग में जाना है कि नरक में जाना है, इसका फैसला भी आप करते। भगवान किसी का कुछ नहीं बिगाड़ते। अपनी वाणी, अपनी आंखों, अपनी बोल, अपने विचार से ही अपना इंसान भाग्य लिखता है। अगर कर्म तेरे अच्छे, ये किस्मत तेरी दासी है। तेरा मन है सच्चा तो तेरे घर में मथुरा काशी, कहीं नहीं जाना।